सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी तरफ से लोगों को लाइसेंस दे रहा है और हजारों का हजार लोग मर रहा है ভুল ওষুধের জন্য মৃত্যু হচ্ছে অনেক মানুষের আর এর জন্য দায়ী কেন্দ্রীয় সরকার শনিবার দুর্গাপুরের ইএসআই হাসপাতালের ক্রিটিক্যাল কেয়ার ইউনিট ও সিআর মেশিনের উদ্বোধন অনুষ্ঠানে এসে এমনটাই দাবি করলেন বর্ধমান দুর্গাপুর লোকসভা কেন্দ্রের তৃণমূল কংগ্রেস সাংসদ কীর্তি আজাদ चेयरमैन बनाया है कमेटी का केमिकल एंड फर्टिलाइजर्स पेट्रोकेमिकल्स एंड फार्मास्यूटिकल्स आप जानते हैं कि फर्टिलाइजर बहुत आवश्यक है किसानों के लिए अगर फर्टिलाइजर नहीं मिलेगा तो किसान अनाज नहीं उगा सकेगा अनाज नहीं उगा सकेगा तो हमको अनाज मिलेगा नहीं हम भूखा मर जाएंगे। फार्मास्यूटिकल्स उसको भी गैर जरूरी में रखा है जैसे फर्टिलाइजर को गैर जरूरी में रखा है फार्मास्यूटिकल मतलब दवाई दवाई जो आप प्रिस्क्राइब करते हैं कि भाई मरीज को यह दवाई खाना है उसको भी गैर जरूरी कर दिया है क्योंकि वह अब सारे अस्पताल को और फर्टिलाइजर को प्राइवेट हाथ में सेंट्रल गवर्नमेंट देना चाह रहे हैं हमको बताइए आम आदमी का कैसे भला होगा हमारे किसान का कैसे भला होगा जितना इस बार खाद आना था हमारे देश में वह खाद इसलिए नहीं आया क्योंकि ओपन जनरल लाइसेंस में जो निजी लोग था प्राइवेट लोग था उसका दाम बढ़ रहा था युद्ध होने के कारण से तो वो लोग फर्टिलाइजर नहीं मंगाया और कमी हुई उसी प्रकार से दवाई केंद्र सरकार लोन लाइसेंस देता है यानी कोई बड़ा कंपनी है वो किस तरीके से रिसर्च एंड डेवलपमेंट करेगा यह लोग चाइना से माल मंगाता है सेंट्रल गवर्नमेंट से लाइसेंस लोन लाइसेंस लेता है माल मंगाता है स्टेंट लगाता है और सब डॉक्टर लोग और मेडिकल लोग जानते होंगे कि जब कभी खून भी देता है ग्लूकोज भी देता है तो थ्रम्बोसिस होता है उसके लिए जरूरी होता है निकाल करके दूसरे नस में लोग डालता है आप सोचिए जब हार्ट में स्टेंट लगाता है, तो है। यह नकली स्टेंट सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी तरफ से लोगों को लाइसेंस दे रहा है और हजारों का हजार लोग मर रहा है इसके रोक के लिए हमको जो दीदी दायित्व दी है हम उसके लिए लड़ाई लड़ रहे हैं आज ही हमने अखबार में पढ़ा कि बिहार के प्रिंसिपल सेक्रेटरी हेल्थ ने कहा है जब फार्मास्यूटिकल के वहां से लोग यहां पर आए थे तो उनसे कहा था कि नकली दवाइयां बनने से रोको डुप्लीकेट दवाई रोको लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऐसे ऐसे लोग को लाइसेंस दे दिया है कि जिसके अंदर नकली दवाई स्पूरियस दवाई लोगों के बीच में जा रहा है अगर नकली दवाई खाइएगा तो असर आप पर होगा नहीं आपका तबियत और खराब होता चला जाएगा आपको मालूम नहीं लगेगा और उसके बाद फिर अस्पताल को जाकर लोग कहते हैं कि आपने क्या दवाई दी? हमारा व्यक्ति मर गया आपका दवाई देने के बाद भी नहीं खाया। जो दायित्व तो हमारी बड़ी दीदी ने दिया है फार्मास्यूटिकल जरूरी में आए फर्टिलाइजर जरूरी में आए आवश्यक में आए इसको लेकर हम लड़ाई लड़ रहे हैं हमने कमेटी के अंदर बात रखा है এদিনের অনুষ্ঠানে কুড়িটি বেডের ক্রিটিক্যাল কেয়ার ইউনিটের উদ্বোধনে উপস্থিত রাজ্যের মন্ত্রী মদয় ঘটক তার ভাষণে বলেন পশ্চিমবঙ্গ সরকার ভারতবর্ষের মধ্যে আমাদের রাজ্যে পশ্চিমবঙ্গ সরকার ইএসআই এর যে টাকা খরচা হয় আমাদের রাজ্যে পরিষেবা দেওয়ার জন্য যে টাকা খরচা হয় তার আট ভাগের এক ভাগ টাকা কিন্তু রাজ্য সরকার দিয়ে থাকে ভারতবর্ষে অন্য কোনো রাজ্যে কোনো সরকার কিন্তু দেয় না পশ্চিমবঙ্গ তাই এখানে পশ্চিমবঙ্গ সরকারের খানিকটা কন্ট্রিবিউশন আছে এবং পশ্চিমবঙ্গ সরকারের তরফে এই হসপিটাল গুলো এমপি স্কিম বলে একটা আমাদের ইএসআই রাজ্যের আন্ডারে জায়গা তারা এই সমস্ত হাসপাতালগুলোর পরিষেবা দিয়ে দেবে উক্ত অনুষ্ঠানে বিশিষ্ট ব্যক্তিদের মধ্যে উপস্থিত ছিলেন চেয়ারপারসন অনিন্দিতা মুখোপাধ্যায় প্রশাসক মন্ডলীর ভাইস চেয়ারম্যান অমিতাভ বন্দ্যোপাধ্যায় প্রশাসক মন্ডলীর সদস্য দীপঙ্কর লাহা প্রাক্তন মেয়র পরিষদ প্রভাত চট্টোপাধ্যায় হাসপাতাল সুপার দীপাঞ্জন বকসি সহ প্রশাসনিক আধিকারিকরা ই পেপার ডিজিটাল নতুন বছরে সাফল্যের চাবি কাটি যান সেরা জ্যোতিষের শিরোপা ইন্ডিয়ান আইকেন অ্যাওয়ার্ড টোয়েন্টি টোয়েন্টি ফোর আর গোল্ড মেডেল প্রাপ্ত অ্যাস্ট্রোলজার আর বাস্তু কনসালটেন্ট সিনম শাস্ত্রীর কাছে আজই যান কালার থেরাপি নামের বানান সংশোধন সহ সঠিক মানে গ্রহ দিয়ে ভাগ্য পরিবর্তন করুন কল নাইন অথবা ভিজিট বেঙ্গল অম্বুজা সিটি সেন্টার দুর্গাপুর DSMS, a premier management college in Durgapur. Admission open for hotel management, hospital management, tourism management, BBA, BCA, and nursing. Excellent training and placement assistance. Join now. DSMS, Gateway to Success.